क्या आपने कभी सोचा है कि खाना बनाते समय हल्की बॉडी मूवमेंट्स आपके मूड को कितना बदल सकती हैं? जब आप सब्जी काटते या मसाले मिलाते हैं, तो अपने कंधों को घुमाएं, पैरों को हल्का झटकें या थिरकते हुए गुनगुनाएं। इससे सिर्फ आपकी रसोई का माहौल खुशनुमा होगा, बल्कि आपका मन भी तरोताजा रहेगा। ये छोटी छोटी हरकतें तनाव कम करने और रचनात्मकता बढ़ाने में मदद करती हैं। अगली बार जब आप खाना बनाएं, तो अपनी बॉडी को थोड़ा सा और शामिल करें। खाना भी स्वादिष्ट बनेगा और मन भी खुश रहेगा।